नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ 5 इफ़ेक्टिव होम रेमेडीज़ जिसे अपना के आप बच्चे को सर्दी और खांसी में कंफर्टेबल कर सकते हैं। सर्दी और खांसी के लिए होम रेमेडीज़ मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं शेयर करूँगी कि जब तक सर्दी खांसी है बच्चे को, क्योंकि अगर एक बार सर्दी खांसी होती है तो छोटे बच्चों को ऑलमोस्ट 5 से 7 दिन लग जाते हैं उसे ठीक होने में। तो उस दौरान आप क्या चीज़ें करें जिससे कि बच्चे की सर्दी खांसी जल्दी ठीक तो हो ही, साथ ही जो उस टाइम का सिचुएशन होता है बच्चों का, यानी कि कफ से जो डिस्कम्फर्ट होता है उनमें, वो सो नहीं पाते हैं, उन्हें कैसे ठीक करें। तो कुछ बहुत ही इफेक्टिव तरीके आज शेयर करूंगी मैं आपसे, जिससे आप अपने बच्चे को सर्दी के दौरान काफ़ी कंफर्टेबल रख सकते हैं, ताकि बच्चा आसानी से सोए, अपनी नींद पूरी करे और ज़्यादा चिड़चिड़ ना करे। तो सबसे पहले विक्स वेपोरब की बात करते हैं। हम में से ऑलमोस्ट सारे लोग इसको सर्दी में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं, स्पेशली 1 साल से कम उम्र के बच्चे, उन्हें ये रिकमेंडेड नहीं होता है, क्योंकि इसकी जो स्मेल है या फिर इसका जो फील होता है वो बच्चे की स्किन को इरिटेट कर सकता है। इसके लिए विक्स का ही बेबी रब आता है, उसका इस्तेमाल करें। बेबी रब का कंटेंट विक्स वेपोरब के कंटेंट की अपेक्षा थोड़ा लाइट होता है, लेकिन जो बेबी रब आता है उसके डब्बे पे भी लिखा होता है 3 मंथ्स प्लस, यानी कि 3 महीने से ऊपर उम्र के बच्चे को आप वो अप्लाई कर सकते हैं। तो जो 3 महीने से छोटे उम्र के बच्चे होते हैं उनके लिए ये गाय का घी, पुराना गाय का घी बहुत ही इफेक्टिव होता है कफ को रिलीज़ करने के लिए। सिर्फ बच्चों के लिए ही नहीं, बड़ों के लिए भी ये बहुत ही इफेक्टिव होता है। ये पता नहीं कितने सालों से हमारे कल्चर में यूज़ होता आया है एज ए होम रेमेडी। जितना पुराना गाय का घी होता है उतना ही इफेक्टिव होता है कफ को रिलीज़ करने के लिए। इसमें एक स्मेल जैसे भी आ जाती है जब ये घी पुराना हो जाता है, बट बिल्कुल नॉर्मल है ये। तो इसे लगाने के लिए जैसे आप विक्स को लगाते हैं चेस्ट पे, बैक पे और तलवे में थोड़ी सी क्वांटिटी लेके रब कर दें, अच्छे से मसाज करें छाती की, बैक की और तलवे की, और सॉक्स वगैरह पहना दें। अगली चीज़ है यूकलिप्टस ऑयल। बहुत ही हेल्पफुल होता है बच्चे की जब नाक बंद होती है, छाती में कफ भरा होता है, बच्चा जब ठीक से सांस नहीं ले पाता, स्पेशली सोते वक्त, तो ये एक यूकलिप्टस ऑयल बहुत ही हेल्प करता है। आपने इसको डायरेक्ट बिल्कुल भी टच नहीं कराना है बच्चे को। आपने क्या करना है, फिंगर पे इस तरह से थोड़ा सा यूकलिप्टस ऑयल लें और बच्चा जहाँ सोता है उसके अगल बगल 1-2 कुशन रख दें और कुशन के ऊपर डैप डैप करके ऑयल को लगा दें। इसकी जो स्मेल होती है बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है, तो बहुत ज़्यादा आपने नहीं लगाना है, बस इस तरह से फिंगर पे लगा के कुशन पे और चादर पे अगल बगल में थोड़ा सा 5-6 जगह पे इसको लगा देना है। तो उससे जो फ्यूम निकलेगा तो वो बच्चे के आसपास के एयर में आएगा और बच्चे को सांस लेने में आसानी होती है। एक बार मैं फिर से दोहरा रही हूँ, बच्चे को डायरेक्ट इसको टच नहीं कराना है। डायरेक्ट आप नाक के पास फिंगर को ऑयल लगा के नहीं लेके जाएंगे, डायरेक्ट स्मेल नहीं कराना है। तकिए पे या फिर बगल में कुशन रख दें और वहाँ पे लगा दें, या चादर पे अगल बगल में थोड़ा सा बिल्कुल टच करके लगा दें, बस उतना ही करना है। अगली चीज़ है ह्यूमिडिफायर। अगर आपके घर में छोटा बच्चा है तो ह्यूमिडिफायर ज़रूर रखें, बहुत ही हेल्पफुल होता है। सिर्फ कफ़ के दौरान ही नहीं, कफ़ या फिर खांसी अगर बच्चे को हो तो रात में ह्यूमिडिफायर वैसे भी चला देने से बहुत ही हेल्प होता है बच्चे को ब्रीथ करने में, बच्चे को सांस लेने में। लेकिन अगर बच्चे को ज़्यादा कफ़ वगैरह है तो ह्यूमिडिफायर में पानी भरें और पानी में यूकलिप्टस ऑयल की 4-5 बूंदें डाल दें। ह्यूमिडिफायर रूम के एयर को मॉइस्ट करता है, जिससे बच्चे को सांस लेने में आसानी होती है, और अगर आप इसमें यूकलिप्टस ऑयल की कुछ बूंदें डालते हैं तो उससे बच्चे को कफ में सांस लेने में और भी आसानी होती है। इतना ही नहीं, अगर आप सर्दी के मौसम में पूरी रात रूम में हीटर चला के रखते हो तो भी ह्यूमिडिफायर ज़रूर ऑन रखें, इससे बच्चे की स्किन ड्राई नहीं होगी। और लास्ट में एक और आजमाया हुआ नुस्खा बता रही हूँ। ब्रेड लें, उसे अच्छे से तवे पे सेक लें, गरम कर लें, और उसके बाद कोई मोटा तौलिया लें, उसको 2 लेयर फोल्ड करें, उसके बाद गरम ब्रेड को उसमें रैप कर दें और उससे बच्चे की छाती को सेक दें हल्के हल्के हाथों से। लेकिन डायरेक्ट छाती पे इस गरम तौलिए को नहीं रखना है। कि बच्चे ने कोई कॉटन का मोटा कपड़ा पहना हो उसके ऊपर से आपको सेक लगानी है, और कॉटन का ही कपड़ा पहना हो, कोई भी सिंथेटिक कपड़ा नहीं पहना हो। आप इस प्रोसेस को हॉट वाटर बैग के साथ भी कर सकते हो, लेकिन मुझे बच्चों के लिए हॉट वाटर बैग की जगह ये वाला प्रोसेस ज़्यादा बेटर लगता है, ज़्यादा ईजी और कम्फर्टेबल लगता है। इस प्रोसेस से बच्चे का जमा हुआ कफ रिलीज़ हो जाता है और बच्चे को सांस लेने में थोड़ी आसानी होती है। साथ ही अगर इस प्रोसेस को आप दिन में 4-5 बार करते हो तो धीरे धीरे कफ रिलीज़ होकर बाहर भी आ जाता है। तो दोस्तों, आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकॉन को भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।